बम बम बम। निम्मो, जालिम निम्मो। बेटा तो बोलता था पीछे से, क्या हाल है मेरे भाइयों के। आज निम्मो निकल गई भाई फिर दोबारा। हम निकाला करेंगे इसको रेगुलर, ताकि व्लॉग आया करेंगे रेगुलर। बहुत लोगों की डिमांड आती है कि भाई भैया रेगुलर रहो, रेगुलर रहो। वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट टू बी रेगुलर। बाकी जैसा भी होगा आप लोगों के साथ होगा। तो इंस्टाग्राम पे स्टे कनेक्टेड रहना। जहाँ पे भी जाते हैं पहले स्टोरी डाल देते हैं। जैसे अभी हम जा रहे हैं करोल बाग अपनी निम्मो की आइडेंटिटी आधार कार्ड बनवाने। अपनी निम्मो को आधार कार्ड बनवाने जा रहे हैं ना हम। आधार कार्ड मतलब नंबर प्लेट। डेट ऑफ बर्थ पूरी तिथि विथि सब निकली हुई है, कौन सी राशि की है। भाई निम्मो को नाम दिया है तो फिर नंबर प्लेट को कैसे नंबर प्लेट बोले। तो नंबर प्लेट इसका हो गया आधार कार्ड। इसका आधार कार्ड हो गया था खराब, पुराने जमाने का आधार कार्ड है, लोकल आधार कार्ड है। पावर ऑफ निम्मो। निम्मो की बात ही अलग है। मजा आ गया। आप लोगों को भी आया ना मजा। पूरी देखने से पहले यही लाइट ठोक देना फिर। फिर सोड़ाएं। भाई करोल बाग तो पहुंच गए। अब जा रहे हैं हम स्टीयरिंग वाले पे और नंबर प्लेट वाले पे। देखता हूँ शायद इसकी स्टीयरिंग भी करवा ही लूँ। बड़ा मन है मेरा अलॉय पे इसके स्टीकर्स करवाने का। Five hours later. भाई दिन से हो गया रात और इतना सारा काम करवा लिया ना आज हमने। मतलब टाइम ही नहीं मिला व्लॉग करने का। कितना सारा काम करा लिया। इतना करा लिया आज, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो गया। सर दर्द करने लगा, बॉडी थक गई। थक गए, पैर भी थक गए। इतनी जगह घूम घूम के ना आज अपनी निम्मो में हमने कम से कम 2 लाख रुपए खर्च कर दिए। कम से कम 2 लाख। आज हमने सारी एटीएम, सारे क्रेडिट कार्ड, अपने कपड़े तक भी उतार दिए। देखो हमने पजामे में आ गए। मूड खराब हो गया यार आज। भाई आज का दिन ही पनौती है अपने लिए। एक तो पहले कुछ काम नहीं हुआ, अपना हो गया पोपट। एंड उसके बाद इतना गंदा वाला ट्रैफिक मिला ना कि लिटरली हाथ दर्द करने लग गए। नेकेड बाइक में भी अभी सोचो अगर सुपर होती जिसमें छोटा हैंडल होता है तो उसमें आज क्या ही हाल होता। तो भाई आज मूड खराब हो रहा है। एंड आज पोपट क्या क्या हुआ आपको एक बार मैं रूम पे पहुंच जाऊं तब बताता हूँ। जब तक रूम पे नहीं पहुंचता तब तक आप प्योर इनलाइन 4 साउंड एंजॉय करते हुए चलो, क्योंकि मैं भी कर रहा हूँ। इसी से अपना मूड ठीक कर रहा हूँ भाई। क्या कर सकते हैं हम। बम बम बम। मुंडिया घुमा दी सबकी। भाई क्या मधुर आवाजें आ रही है। जो मूड खराब था मूड बन गया अपना। लोग अपना गुस्सा जिम में जाके निकालते हैं, हम अपना राइडिंग में निकालते हैं आवाजें सुन के। भाई मूड चेंज हो गया आपका। भाई थोड़ा हंस नहीं रहा था आज, अब फिर दोबारा हंसी वाला मूड हो गया अपना। इसलिए तो बोलते हैं एक राइडर के लिए ना उसकी बाइक सब कुछ होती है। वो आवे चल ले भाई अपना हो गया बड़ा गंदे वाला पोपट।
हम गए थे आधार कार्ड बोल रहे थे ना, आधार कार्ड बनवाने जा रहे हैं अपनी निम्बो का, मतलब नंबर प्लेट। भाई नंबर प्लेट बनवाने गए, नंबर प्लेट IND वाली बनवानी थी, फिर जाके पता लगा IND वाली नंबर प्लेट बनती ही नहीं है, फैंसी वाली बनवानी पड़ेगी। फैंसी मेरे को पसंद नहीं आई। फिर हमने सोचा कि अलॉय पे डिकैल्स मतलब स्टिकर बनवा लेते हैं। फिर हमारे को कलर नहीं समझ में आया, क्योंकि मेरी जो बाइक है, हमारी जो निम्बो है भाई, वो चेरी एंड ब्लैक कलर, सिल्वर कलर में है, अलग कलर है, बहुत रेयर कलर है। तो उसके बाद कोई कंट्रास्ट में कुछ जा ही नहीं रहा था, ना उसमें सिल्वर मिला ना चेरी कलर मिला, और ब्लैक तो अलॉय वैसी है, तो ब्लैक तो लगाने का मतलब ही नहीं, तो वो चीज़ भी हो गई कैंसिल। फिर उसके बाद हमने क्या सोचा, हेलमेट लेने जाते हैं फिर हम हेलमेट लेने गए, हेलमेट ले लिया, ऑलमोस्ट पसंद कर लिया। फिर जब पहन के देखा ना, जब बिल देने की बारी आई फिर इसने बोला कि नहीं भैया पसंद नहीं आया वहां से भाग फिर वहां से भाग गए। फिर मुझे लेना था कबीर सिंह वाला चश्मा पका दिया पूरे रास्ते यार, ये लेना ये भाई। लेना। फिर कबीर सिंह वाला चश्मा लेने गए, एक बंदा बोल रहा 300 रुपए, एक बंदा बोल रहा 600 रुपए, एक बंदा बोल रहा 200 रुपए। हमने उसको बोले 100 अब ये दिल्ली वाले रेट तो लगवाएंगे भाई। देखो हम तो दिल्ली वाले हैं, दिल्ली वालों को ठगोगे क्या यार तो हमने 100 रुपए बोला, उस भाई ने वो मना कर दिया, तो फिर हमने वो मना कर दिया, कैंसिल कर दिया। फिर घूम फिर के हम थक हार के ना, जब मूड खराब हो गया ना, तो फिर वापसी आ गए। इस वजह से आज ब्लॉग ही नहीं करा हमने कुछ भी, और अपना हो चुका है गंदे वाला पोपट हो गया। इसलिए गुस्सा आ रहा था, अपनी निम्मो की आवाज सुनते हुए आया हूँ, अपना मूड हो चुका है एकदम फ्रेश। तो मैंने कहा ब्लॉग जैसा भी बना है, मैंने कहा अपने भाइयों के साथ शेयर जरूर करेंगे, पोपट हुआ है तो पोपट भी शेयर करेंगे। ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि अच्छा ही शेयर करना चाहिए, बुरा भी शेयर करना चाहिए। अपना हो चुका है गंदे वाला पोपट, इस वजह से ये ब्लॉग को शॉर्ट एंड सिंपल ही रखते हैं। आई होप आप इस वीडियो में आपको निम्मो की आवाजें पसंद आई होगी, क्योंकि सिर्फ निम्मो की आवाज पसंद आई होगी और कुछ नहीं किया हमने। मस्ती करनी भी बहुत सारी हुई ना, मस्ती भी नहीं हुई यार आज, मतलब हम दोनों मिलके हंसी मजाक करते हैं, आज वो भी नहीं हुआ हमारा। रूम में बैठे हुए हैं, आराम कर रहे हैं, अब यहाँ पे कुछ खाएंगे पियेंगे, उसके बाद अपने घर जाएंगे। तो ये ब्लॉग को यहीं कर देते हैं एंड। भाई जैसा भी ब्लॉग बनाओ ना, प्लीज लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना। यही देखो डेली ब्लॉग, और आप बोलते हो ना कि डेली ब्लॉग चाहिए डेली ब्लॉग, तो भाई डेली ब्लॉग फिर ऐसे ही होंगे कि अपना कभी कभार पोपट भी होता है। बिल्कुल भैया बिल्कुल। तो लाइक कर देना, कमेंट कर देना एंड शेयर कर देना। कैसे वाला? ऐसे वाला। चलो इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। टिल देन राइड हार्ड राइट से, दिस इज कमल एंड गोविंद की जोड़ी साइनिंग ऑफ। बाय। निम्मो तो नीचे खड़ी है, उसकी बूम बूम सुना नहीं सकते, इसलिए ऐसी बाय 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 बाय। क्या हाल है भाई के? क्या हाल है भाई के? आवे